ये रिजुली मछली आज देखो जी कहाँ आ गए हैं। ये आ गए हैं बड़ा ग्राम है कांगड़ा में। कांगड़ा में ये घूमने फिरने का आनंद ले रहे हैं, इधर उधर के एरिए का जायजा ले रहे हैं। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। कितनी मस्ती मारी? बहुत ज्यादा। ठीक ठाक रहा प्रोग्राम? खाना पीना ठीक रहा? इसके मस्ती रखते हैं पापा, पैर फिर चढ़ते ऊपर। हाँ, मस्ती कैसी रही? ये मन्नू बस है, मन्नू बस मत। उस्ताद को मिल गई वीडियो तो उस्ताद जी उड़ा देंगे तुझे। 1 मिनट है तो ऊपर भी होता है। तू बस छोड़ दे इसको। हम तो एक्सरसाइज करें।